जन्य, आप मेरे पास ट्रीटमेंट किस चीज का लेने आए थे? आपको क्या तकलीफ होती थी? मेरे को यहाँ पे टॉन्सिल्स होती थी। टॉन्सिल्स में आपको क्या परेशानी होती थी? आप कुछ खाते पीते थे तो दर्द होता था? हाँ, और क्या होता था आपको? टॉन्सिल्स के साथ सर्दी, खांसी, बुखार क्या होता था? ये तीनों चीज होते थे। तीनों चीज होती थी और बार बार होती थी? हाँ, अच्छा, महीने में कितनी बार ये बार बार बीमार हो जाता था, आप बताइए। ये हर हफ्ते बीमार हो जाता था। मतलब मेरे पास आने के पहले आपको ये हर हर हाँ, हफ्ते बीमार होता था और आपको एंटीबायोटिक्स और एंटी एलर्जिक दवाइयाँ देना पड़ता पड़ती था। थी? हाँ, अच्छा, इसको दवाइयाँ लेते हुए कितना समय हो गया आपके पास लगभग? करीब 8 महीने हो चुके 8 महीने में आपने होम्योपैथिक दवाइयों का क्या असर देखा इसके ऊपर, पहले में और अभी में तुलनात्मक दृष्टि से? सर, काफी फर्क है पहले से, इसको बहुत क्या ज्यादा। क्या चेंज लगा, मोटा मोटा बताएं आप। सर, जो इसको हर हफ्ते जो प्रॉब्लम होती थी वो तो अब खत्म हो चुकी है। हाँ, और बार बार बीमार भी नहीं होता है, हाँ बुखार भी सर। नहीं आता है, न सर्दी खांसी होती है। हाँ सर। उतना फ्रिक्वेंटली नहीं होता है और अभी जो मौसम परिवर्तन हाँ, हो रहे हैं उसमें उसका भी इसके ऊपर कोई कोई असर ऐसा नहीं है सर। नहीं हो रहा। और सब चीज खाता पीता भी है, ठंडा भी खाता है, हाँ, खा खट्टा लेता है। मीठा सब खाता है, तो भी हाँ। इसको कोई तकलीफ नहीं है। हाँ सर। अच्छा, और मतलब आपको ऐसा लगता है कि इसके रेजिस्टेंस पावर में बढ़ोतरी बढ़ा हुई है है सर, बढ़ा है। पहले से, और अभी में रेजिस्टेंस पावर बढ़ा जी है? सर। ठीक है, होम्योपैथी के बारे में कुछ दो शब्द कहना चाहेंगे? आपने होम्योपैथी का असर जो इसके ऊपर देखा उसके लिए कुछ बोले आप। हाँ सर, होम्योपैथी दवाई अच्छी है। हम्म, मतलब अच्छी किस सेंस में? आपको क्या लगा क्यों कि ये दवाई देने में और एलोपैथिक दवाई देने में, दोनों में क्या अंतर लगा? सर, होम्योपैथी दवाई से कोई नुकसान नहीं होता, और एलोपैथिक में तो मतलब बहुत सारी चीज़ें होती है कि मतलब किडनी पे, लिवर पे असर हो रहा है। बाकी ये दवाइयाँ मतलब काफ़ी सेफ है, दे सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को। ठीक है, धन्यवाद।